श्री अकाल जी। मेरा नाम मनजिंदर है जी। मैनू 1-2 साल तो ही एलर्जी की बहुत दिक्कत सी। फिर मैं धूल मिट्टी के कंटैक्ट जाता जी। मैनू छिक्कां आंदियां सी बहुत ज़्यादा, 20-25 छिक्कां इकट्ठियां जी। फिर मैं एक दिन डॉक्टर शारदा जी की वीडियो देखी फेसबुक पर, तो मैं हुण इन्हां कोल आया। इन्होंने मैनू 6 महीने की दवाई का कोर्स कराया जी। मैं हुण 6 महीने की दवाई खा के इत्थे आया जी। हुण मैं पूरा ठीक हाँ जी, मैनू कोई दिक्कत नहीं हैगी, कोई छिक्कां नहीं आंदियां जी। तो मैं डॉक्टर शारदा जी का धन्नवाद करदा जिन्होंने मैनू इस बीमारी तो छुटकारा दिवाया जी। सत श्री अकाल।